الو، السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مولانا آپ نے بولے تھے اثر کے بعد میں لگانے کے لیے کال. اچھا، چلو السلام علیکم. لمبی بات مت کیجیے، دل سے بھی نہیں برابر نہیں ہے. جی نہیں، ٹھیک ہے. مجھے بس یہی جاننا تھا کہ وہ مطلب ایک مجلس کی تین طلاق اہل حدیث حضرات جو کہتے کہ ایک ہوتی تھی، تو وہ اس کی مطلب کیا وجہ ہے ان کی جو کہنے کہتے ہیں؟ ان کی سب سے واضح دلیل یہ ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی صحیح مسلم میں حدیث ہے، صحیح مسلم میں ہے جی، کانت طلاق و قیاد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابی بکر و سنتین میں خلافت عمر طلاق و سنا سے واحدہ. اچھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں اور دو سال تک، اور ایک روایت میں شاید 2.5 سال بھی ہے. جی جی، 2.5 سال تک ایک ساتھ کی تین طلاق ایک سی مانی جاتی تھی. اچھا، پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں لوگ کثرت کے ساتھ ایک ساتھ تین طلاق دینے لگے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے ان کو سمجھایا اور بتایا کہ یہ قرآن حدیث کے خلاف ہے، اور اگر لوگ نہیں مانیں گے تو میرا دل چاہتا ہے جتنی طلاق دیں اتنی ان کے اوپر نافذ کر دیں. اچھا، اور پھر لوگ نہیں مانے تو انہوں نے ان کے اوپر نافذ کر لیا. اچھا، تو اس میں سے جو پہلا چیز ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہے، تو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں اور 2.5 سال تک ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے میں، ایک سال کی تین طلاق مانی ایک ہی مانی جاتی. اچھا، اس سے یہ علماء نے اصرار کیا کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک ہی مانی جاتی تھی. اچھا، اور حضرت ابو بکر کے زمانے میں بھی ایک ہی مانی جاتی تھی، حضرت عمر کے زمانے میں ایک ہی مانی جاتی تھی. جی، تو ظاہر ہے کہ حجت تو وہی ہے جو رسول اللہ کے زمانے میں تھی، اور حضرت ابو بکر اور عمر کے زمانے میں ماننے کا مطلب یہ کہ منسوخ بھی نہیں ہوئی ہے. ہاں، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے جو تین طلاق کو تین مانا جن کے اوپر بطور سزا، تو ان کو پہلے سمجھایا کہ قرآن میں دیکھو ایک ساتھ تین طلاق دینے کا کہیں حکم یا تذکرہ نہیں ہے. قرآن نے بتایا طلاق و مرتان اس انصاف میں معروف ہیں اور تسلیم ہوں بے ساک. جی، طلاق دو الگ الگ مرتبہ دینا، پھر یا تو بھلائی کے ساتھ رجوع کر کے اس کو اپنی ضروریت میں رکھ لینا ہے یا احسان کے ساتھ چھوڑ دینا ہے. جی، تو ایک مرتبہ ایک سے زیادہ طلاق نہیں دینی چاہیے. نہیں، اور علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ ایک سے زیادہ طلاق اگر ایک مرتبہ دی گئی تو طلاق دی گئی ہے. اچھا جی جی، جس کی وجہ سے آدمی گنہ گار ہوگا. جی بالکل. تو بہرحال علماء نے اسی سے استدلال کیا کہ جب رسول اللہ کے زمانے میں، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں اور 2 سال تک حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں ایک ساتھ کی تین طلاق ایسی مانی جاتی تھی، حضرت عمر نے کسی مصلحت سے اس کو نافذ کیا تھا. اچھا، مقصد یہ تھا کہ لوگ اس کو چھوڑ دیں. اچھا، کیونکہ اس قرآن حدیث کے خلاف ہے، اتنے سے سزا تھی. جی، اور پھر بعض روایتوں میں ایسا ملتا ہے، امام ابن القیم رحمۃ اللہ نے ذکر کیا ہے کہ بعد میں وہ پچھتاتے بھی تھے اور شاید انہوں نے رجوع بھی کر لیا تھا. جی، تو مسئلہ یہ ہے کہ جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے کیا، انہوں نے سزا کے طور پر کیا تھا، چلو ٹھیک ہے، لیکن اس سزا کا کوئی فائدہ نہیں ہوا. اور آج حلالہ تک لوگ کرنے کرانے لگے. نہیں مولانا، حلالہ پر اپن ہے نا، حلالے کے اوپر ہی بات کریں گے. میں پہلے اس حدیث کے اوپر میرے کچھ اشکالات ہیں آپ سے. ارے میں اسی کی بات کر رہا ہوں نا یار، اسی پہ بات کر رہا ہوں. تم بات بھی کرنے دو گے کہ نہیں کرنے دو گے؟ نہ کرنے دینا تو بات بند کر دو. جی جی بولیے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب حضرت عمر کے فتوے پر عمل کیا تو یہ سب برائیاں لازم آئیں جس میں حلالہ تک کرنے کرانے کی بات ہے. جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو بات تھی، ہاں اگر اس پر عمل کریں، حضرت ابو بکر کے زمانے میں تو الحمد للہ اس قسم کی برائیاں پیدا نہیں ہوں گی. اور آج عورتوں پر ظلم ہو رہا ہے اور ہنگامہ ہو رہا ہے دنیا میں، وہ ختم ہو جائے گا. جی، اس سے زیادہ واضح ہے کہ روکانہ رضی اللہ تعالیٰ کی حدیث ہے، مسند احمد کی، عباس رضی اللہ تعالیٰ. ہاں ہاں، ایسے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے بھی حصہ مروی ہے. اور روکانہ ابن عبد العزیز کہتے ہیں کہ غصے میں نے اپنی بیوی کو اس میں 3 طلاق دے دی. اچھا،
फिर बहुत ज्यादा अमलीन हुए तो उसने पूछा कि कैसे तलाक दिया है, तो मैंने बताया कि 3 तलाक दे दिया है। अच्छा। हमने पूछा एक ही मजलिस में, तो उन्होंने कहा कि हाँ एक ही मजलिस में, तो आपने फरमाया तब तो ये 3 तलाक हुई है, चाहो तो रुजू कर लो। अच्छा। चुनांचे उन्होंने रुजू कर लिया, ये मुसनद अहमद की रिवायत है जी, और हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने इसको हसन कहा है जी। तो जब ये सब रिवायतें मौजूद हैं तो सुन्नत पर चलना, कुरान हदीस पर चलना ज्यादा बेहतर है जी। और आज के जो हंगामे हैं वो सब हंगामे इंशाल्लाह उसके जैसे खत्म हो जाएंगे और बहुत सारे औरतों के मसाइल हल हो जाएंगे जी। मुख्तसर सी बात यह है मौलाना, मैं मेरी बात रखने की है मुझे इजाज़त आपके सामने जी। मुझे आपने जो पहले हदीस पढ़े मुस्लिम की, तो वो मदखुला के लिए या गैर उसके लिए, मदखुला के लिए वो हदीस? देखो हदीस में वो सब सराहत नहीं है जी, नहीं उस हदीस में आप जानते हैं। और देखो मदखुला के बारे में हमारे इमाम हनीफा रहमतुल्लाह अलैह भी कहते हैं कि अगर गैर मदखुला को एक ही जुबान में 3 तलाक दे दिया गया, तालिकुन सरातन, तो एक ही तलाक हो। बिल्कुल बिल्कुल जी जी, हम भी उस बात को मानते हैं। तलाक देने क्योंकि एक तलाक से वो बाइन हो जाती है जी जी, तो दूसरे किसी तलाक अंते तालकुन अंते तालकुन अंते तालकुन कहा, तो फिर एक से बाइना हो जाएगी और बाकी वो नहीं होगी जी जी। बिल्कुल ये बात भी सही है। सही तो आप मानते हैं, सब आपने सही मानते हैं। नहीं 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 मौलाना, मेरे कुछ एतराज़ है, अगर आप अगर उसके जवाब दे दें तो मुझे इत्मीनान हो जाएगा ना। नहीं नहीं, क्योंकि मुस्लिम शरीफ की जो हदीस है ना, ये बताइए कि हदीस में मदखुला गैर मदखुला की बात है जी? नहीं, उस हदीस में नहीं है, मगर उसी टाइप की हदीस अबू दाऊद में आई हुई है जिसमें गैर मदखुला का जिक्र है मौलाना। नहीं नहीं, कहीं नहीं है अबू दाऊद में। आप देखिए, मैं आपको हदीस देता हूँ। उसके अलावा उसी हदीस को है ना, इमाम जो अनिसाई है मुस्लिम शरीफ की हदीस को उन्होंने जिक्र किया और उन्होंने उसका बाप बाना है गैर मदखुला के लिए, यानी जिससे सोबत नहीं हुई उसके लिए। इमाम अनिसाई ने बाप बांधा है उसका कि वो हदीस गैर मदखुला। इमाम अनिसाई, इमाम नसाई ने हाँ बाप बांधा है उस हदीस के ऊपर कि ये गैर मदखुला के लिए है। देखो गैर मदखुला की बात आप अपने तरफ से कहते हैं, तो आप बांधने का मतलब होता है कि उस आदमी ने वो समझा है। हाँ, उसके अलावा मुसन्नफ इब्ने अभी जो शैब है उन्होंने भी बाप बांधा है वही कि वो गैर उसके लिए मदखुला के लिए है, यानी जिससे सोबत नहीं उसके लिए है। देखो ये जो रुखाना वाली हदीस है, नहीं पहले आप मुझे पहले ना मुस्लिम की हदीस पे वो कर दीजिए कि ये वाकई में उसके लिए है या नहीं है, फिर अपन अबू मुसन्नद अहमद की हदीस पे बात करेंगे अपन। देखो मुस्लिम की हदीस में ना मदखुला का जिक्र है ना गैर मदखुला का, बिल्कुल नहीं है। अबू दाऊद की अगर अबू दाऊद की रिवायत है तो आप जरा मुझको पढ़ के सुनाइए कि उसमें जिक्र है कि ये गैर मदखुला के लिए है। जी जी जी, मत सुनाइए जी, नहीं बाप मत सुनाइए हदीस का। जी जी हदीस के अल्फाज सुनाइए। जी जी हदीस के अल्फाज, एक मिनट है मौलाना। ताउस कहते हैं कि अबू सबा नामी एक शख्स हजरत इब्ने अब्बास से बहुत ज़्यादा सवाल करता था। उसने कहा, क्या आपके इल्म में है जब कोई आदमी बीवी को सोहबत से पहले 3 तलाक देता तो ऐसी तलाक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर और अव्वल दौरे उमर में एक ही बना दिया जाता? इब्ने अब्बास ने कहा, हाँ आदमी जब अपनी बीवी को सोहबत से पहले 3 तलाक देता तो अहद अरिसालत, अहद अबी बकर और इब्तदाई अहद उमर में एक ही बना देते थे। उमर ने जब देखा कि लोग मुसलसल तलाक देने लगे हैं तो उन्होंने कहा कि इन्हें नाफिस कर दो। ये अबू दाऊद की हदीस में है मौलाना। देखो देखो हदीस नंबर है 2199। देखो आप मुस्लिम की रिवायत पढ़िए, मुस्लिम की रिवायत आम है जी। नहीं हाँ? मैं है ना मुस्लिम की रिवायत का मैंने इनकार ही नहीं किया, और वही जो मुस्लिम की जो रिवायत आप, है। अरे आप मेरी बात सुनेंगे? नहीं मतलब मैं आपकी बात सुन रहा हूँ। आप सुनोगे तो बात करो, नहीं तो मत बात। जी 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 जी, बोलिए बोलिए। मुस्लिम की रिवायत
दोनों शक्लों को शामिल है जी, मदहूल ब्याह के लिए भी और गैर मदहूल ब्याह के लिए। अबू दाऊद की रिवायत में मदहूल ब्याह का गैर मदहूल ब्याह का तस्किरा है। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु से ये पूछा गया कि गैर मदहूल ब्याह को अगर कोई तलाक दे देता है तलाक, तो क्या एक मानेंगे, क्या मानी जाती है? जो कहते हैं हाँ। ये तो पूछा नहीं गया कि गैर मदहूल ब्याह के बारे में भी ऐसे है कि नहीं, मौलाना तो उसका इनकार कैसे करने लगे? मौलाना मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ, शरह सही मुस्लिम इमाम जो नववी है उन्होंने सही मुस्लिम की जो लिखी शरह उसमें भी उन्होंने इस हदीस के नीचे लिखा कि ये जिस बीवी से सोबत नहीं हुई उसके लिए है। देखो आप उलमा की बातें सुनाते हैं मौलाना, हम हदीस को असलाफ के फहम से समझेंगे ना। इमाम जो अनिसाई ने बाप बांधा है, मुसन्नफ इब्ने भी शाहबा में उसका बाप बना हुआ है, अबू दाऊद में हदीस मतन के साथ जिक्र है, सही मुस्लिम के शरह लिखने वाले इमाम नववी उसकी ये बता रहे हैं कि वो जिस बीवी से सोबत नहीं ली उसके लिए है वो तलाक, वो वाली हदीस। देखो अब आप कुछ भी समझें, हम आपको कुछ नहीं कहेंगे, मेरे खाली आम है। अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही से ये हो कि ये उसी के लिए है। दूसरी बात मौलाना, दूसरी बात कि मौलाना उस हदीस में है ना ये जिक्र है कि रसूल अल्लाह के दौर में ऐसा होता था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसी हदीस तो नहीं है वो मुस्लिम वाली। और आपने जो दूसरी हदीस बयान की है मुझे मुसनद अहमद वाली, तो उसके अंदर मोहम्मद बिन इसहाक जो रावी है उसके बारे में आपको तो सब इल्म ही होगा कि वो रावी को इमाम मालिक ने कहा कि कज्जाबों में से कज्जाब है रावी, और उस पर तकरीबन आसमा व रिजाल के 45 उलमाओं की जरा है और सबका जवाब मौजूद है, सब लोग उसको उनसे इस्तेदाल करते हैं, खाली उनके मदरज होने की बात है। तो उनसे सिर्फ इस्तेदाल अहले हदीस हजरात ही करते हैं, बाकी कोई नहीं करती, क्योंकि वो रावी उनकी सूरह फातिहा की हदीस में भी आता है। मुहद्दिसीन के यहाँ जो ये सब रिवायत आई है वो इमाम अहमद ने जो है वो भी अहले हदीस है, इस बात से उन्होंने जिक्र कर दिया है। किसने? अबू दाऊद भी अहले हदीस से, इस बात से उन्होंने इसको जिक्र किया है। मौलाना उन लोगों के अहले हदीस होने पे किसको इनकार नहीं है, क्योंकि जो हदीस के जिसने हदीस की खिदमत की वो अहले हदीस ही होता है, मैं उनका इनकार नहीं कर रहा कि वो अहले हदीस नहीं थे, मगर आज का एक अनपढ़ आदमी भी अपने आप को अहले हदीस कहे तो हमको उनसे एतराज़ है। उन पर आपका एतराज़ भेजा है क्योंकि हदीस अहले हदीस को कहते हैं जो हदीस पर अमल करे और हदीस की खिदमत करे। मौलाना चलिए मुझे आपसे एक और एक सवाल है, आपने सही मुस्लिम की जो हदीस पढ़ी मुझे किसी एक असलाफ से बता दीजिए कि वो हदीस जिस बीवी से सबूत हो गई उसके लिए है। मैंने आपको मुसन्नफ़ इब्ने अबी शैबा का हवाला दिया और इसका हवाला दिया अबू दाऊद का उसके मतन के साथ, और इमाम जो अनिसा है उन्होंने भी उसका बाप बांधे, सलासा मुतफर्रित कत्आ कबल दखुल बिल ज़ौजा, ये उन्होंने बाप बांधे हैं। वो सब आप एक महीने की तैयारी करके आप उस वक्त आप मुझसे पूछेंगे तो इसके मैं आपको जवाब दे दूंगा, मैं भी आपको बाद में मुताला करके बताऊंगा। मौलाना फिर अभी आपने अभी तक जब इल्म हासिल नहीं किए और आप बता रहे हैं आपने लोगों को इतने वो दे दिए फतवे दिए कि एक मजलिस के तीन तलाक एक होती थी, तो कितने लोग हरामकारी में मुब्तला, कितने लोग हरामकारी मुब्तला, मौलाना अल्लाह की कसम खा के बताइए। आप अल्लाह ताला आपको जो है अगर झूठ बोल रहे हो तो उसकी सजा दे। बिल्कुल मैं हदीस बयान करता हूँ और उसको आप फला आलिम के लिए आम करके फिर उसको हरामकारी पर ममनून करते हैं, शर्म नहीं आती तुमको? मौलाना मरने की बात है। मौलाना मैंने कहा किसी को दिया, मैंने फतवा किसी को दिया ही नहीं कि तीन होती है एक होती है। मैं आपके सामने हदीस हो तो नहीं करते, मैं आपको ये क्या कहता हूँ कि देखो तुम एक महीने से मुताला करके आए हो, मैं अभी सो के उठा हूँ और मुझसे कहो कि इतने उलमा को बताओ जिन्होंने इसको जो है गैर मदखूल ब्याह पर मामूल किया। मौलाना आप आलिम है, आप मुफ्ती है, आपने लोगों को फतवे दिए तीन तलाक एक होती थी, आपको इल्म नहीं है उस बात का, तहकीक नहीं की अभी तक आपने? आप तहकीक करो, मैं आपको मौका देता हूँ मौलाना एक महीने का। मैं मौका क्या, मेरे पास किताब लिखी है, बस किताब उठा करके देखना है, ऐसे मोबाइल पर वो नहीं होता है। मौलाना किताब तो अहले हदीस उन्होंने बहुत सारी लिख ली, जब कुरान हदीस मौजूद है तो उन्होंने लिखने का वही नहीं है ना उनको काम किताबें, कुरान हदीस मौजूद होने के बाद में क्यों लिखे किताबें उन्होंने? कुरान हदीस मौजूद है, ये सब किताबें नहीं है क्या? कुरान किताब अल्लाह की नहीं है?
हदीस की किताबें नहीं है, सब क्यों लिखे गए हैं? आप बोल रहे हैं ना मैंने किताब लिखा, मैं उसको उठा के देख लूंगा, आपने ये लफ्ज इस्तेमाल किया। मैं कहता हूँ मेरे पास किताब है, उसमें दलाइल मौजूद है, वो आपको देख के बताऊंगा, आप इतनी जल्दबाजी क्यों कर रहे हैं? जी नहीं, आप मैं आपको वो कब लोगों को आप मुझे बोलिए, आप मुझको ला के वो किताब में पहले दिखाओ जिसका तुम हवाला दे रहे हो, तो मैं मानू कि हाँ वो सही है। आपका नंबर व्हाट्सएप पे कौन सा है? व्हाट्सएप पे आपका नंबर कौन सा है? व्हाट्सएप पर मेरा यही नंबर है जिसका तुम अभी बात कर रहे हो। जी मैं आपको है ना इमाम जो अनिसा ने बाप बांधे और जो हदीस नीचे नकल की है, मैं उसका भी आपको अभी स्कैन करता हूँ सेंड। मुसन्नफ इब्ने अभी शैबा जिन्होंने भी बाप बांधी के ये गैर मतखुला के लिए तलाक है, मैं आपको उसका भी स्कैन सेंड करता हूँ। अबू दाऊद रहमतुल्लाह ने जो हदीस नकल की है, ये जिस बीवी से सोबत नहीं हुई उसके लिए, मैं आपको उसका भी स्कैन करता हूँ सेंड। चलेगा? आप फिर मान लेंगे इस बात को? और हदीस मौलाना ये उलमा अहले हदीस उलमा है, ये नाम नियाद अहले हदीस नहीं, ओरिजिनल अहले हदीस उलमा की बात कर रहा हूँ मैं आपके सामने। हाँ ओरिजिनल अहले हदीस है, मगर तुम्हारी अपनी बात पर मुझको भरोसा कहा है कि तुम जो कह रहे हो सही कह रहे हो? मैं अल्लाह की कसम खा के कहता हूँ कि मैं जो बात कह रहा हूँ मैं किताब में से देख के बात कह रहा हूँ, और आप आलिम हो के आपने अभी तक तहकीक नहीं की है। मुझे ताज्जुब है आप लोगों को फतवे दे रहे कि तीन तलाक एक होती है, और मैंने जिस शख्स ने मुझे आपका वो दिया ना नंबर, वो आपके अरबी मदरसे से फारिग आलिम साहब है, उन्होंने मुझे आप पे भरोसा करके नंबर दिए कि आप इनसे बात किए, बोले ये तलाक के मसले हल करते। आपको क्या मालूम है तनवीरुल आफाक से मसले से तलाक, ये पूरी किताब मौलाना हुसैन अहमद नदवी की, ये कभी पढ़ा है क्या? मौलाना मैं हदीस की बात कर रहा हूँ, आप मुझे देवबंदी अली की किताब का वो हदीस के वो सारे हदीसों का आपके जो ऊट पटांग जो हवाले दे रहे हैं उसका जवाब उन्होंने दिया है। मौलाना इसके अलावा है कि आपके पढ़िए आपकी जो फतावा सनाइया है उसका हवाला दो आपको, उन्होंने उसमें साफ लिखा कि एक मजलिस की तीन तलाक सहाबा ताबईन तबे ताबईन के दौर में तीन होती थी, ये इब्ने तैमिया का मसलक है, फतावा सनाइया में साफ लिखा हुआ ये, आप क्यों आप नहीं मानते उस बात को? उनको जूती की नोक पे रख देंगे आप वहाँ पर उस आपके उस आलिम को? आप अहले हदीस के मसलक को नहीं समझते हैं? अहले हदीस के मसलक को समझना नहीं, आपके उलमा ने हक बात लिखी उसके अंदर कि ये तीन तलाक को जो एक शुमार करते हैं इब्ने तैमिया का मसलक है, सहाबा का मसलक नहीं है। मुझे किसी एक सहाबी का वो दे दीजिए फतवा जो तीन तलाक को एक होती थी मानता था, मुसन्नफ इब्ने अभी शैबा में फतवे देखिए कितने हैं तीन को तीन गिनने के। आप तारीख तशरीन इस्लामी फजरी बक के पढ़िए। मैं किसी किताब का मुताला नहीं करता, मैं हदीस को मैं आपको मैं हदीस की बात बता रहा हूँ, मुझे आप गैर मुखलिद उलमा की जो किताबों के नाम बता रहे, मैं क्यों मालूम किताबों को आपके गैर मुखलिद उलमाओं की? मैं हदीस की बात करूँ, आप मुझे हदीस दोनों तो तुम फतावा सनाइया की बात कर रहे हो, हदीस की किताब है क्या? आपके गैर मुखलिद के फतावे लिखे हुए उसके अंदर, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, मेरी थोड़ी किताब है। मैं आपको अल्लामा खुदरी बक्की के हवाला दे रहा हूँ कि उन्होंने ये लिखा है कि फना फना उलमा और अल्लामा शौकानी ने अखबार में लिखा है, यानी तकरीबन 2500 उलमा का, कि इन हजरा ये हजरात सब एक मजलिस की तीन तलाक को एक मानते थे। मौलाना उन लोगों ने देखिए मैं आपको बोलता कि आप भी है और अब्दुल रहमान आलिम साहब जिन्होंने मुझे नंबर दिया वो तीन तलाक को तीन मानते हैं, अगर मैं किसी किताब में लिख दूँ तो इस बात को आप एक्सेप्ट करोगे? उन आलिम साहबों ने लिख दिया कि इतने साहबा तीन को एक मानते थे, उनका हवाला किसी ने दिया कि यह किताब में उनकी हदीस लिखी हुई है या उनका कौल लिखा हुआ है? जी, वो हवाले के साथ नहीं। कोई हवाले नहीं लिखे हुए हैं मुझे, मैं जितने भी अहले हदीस से बात किया हूँ नामियात अहले हदीस से सब यही बताते हैं कि अबू बकर तीन को एक मानते थे, उमर तीन को एक मानते थे, अली तीन को एक मानते थे, हवाला किसी का आज तक नहीं दिए। मुसन्नफ इब्ने भी सही मुस्लिम में लिखा हुआ है, तुम नहीं मानते हो? मैं कह रहा हूँ कि वो जिस बीवी से सोबत नहीं मिली उसके लिए है, वो सही कहना है, मेरा कहना नहीं, मैं अल्लाह की कसम खा के कह रहा हूँ कि इमाम निसाई ने उसका बाप बाने, मुसन्नफ इब्ने अभी शैबा ने उसका बाप बाने, अबू दाऊद ने हदीस नकल की है। मैं मेरे दिल से थोड़ी बोल रहा हूँ मौलाना, आपको मैं पागल थोड़ी हूँ आपके सामने बोलने वाला। वो उन लोगों का अगर आप साबित कर ले जाएंगे तो इससे बात होगा और उनकी ये तावील होगी, हदीस में उमूम है, उमूम की तफसील के लिए दलील चाहिए। हाँ तो मैं आपको अबू दाऊद में मतन के साथ हदीस दूंगा जिसमें लिखे हुआ है कि सोबत से पहले दी हुई तलाक थी। हाँ जुबैर अली जई का है वो, उर्दू मतन है ना, जुबैर अली जई ने उस किताब को वो की है, तखरीज की है उस किताब की। जुबैर अली जई को आप कहाँ मानते हैं? उनका फतवा दिखाएंगे, अभी फतवा उनका निकालेंगे तो वो यही कहेंगे कि वो
एक मजलिस की तीन तलाक एक होती है। जुबैर अली जैन ने ना तीन तलाक को एक होती है ना तीन को तीन कहा, उन्होंने कुछ कुछ भी नहीं कहा इस मसले के अंदर। उसी तरह उनके एक शागिर्द है मिर्जा अली इंजीनियर, वो कहता है कि जुबैर अली जैन भी तीन को तीन मानते थे, पता है आपको? हो सकता है मानते रहे होंगे, वो मानते रहेंगे, उनको तो तुम जूते की नोक पे रख देंगे, हमको क्या करना है उससे? लोग ऐसे मानते हैं, कैसे क्या हदीस नहीं दिखा पाओगे। मैं आपको अभी है ना कॉल रखने के बाद आपको व्हाट्सएप पे स्कैन दे रहा हूँ, मैंने आपको जितनी बातें कहा अबू दाऊद की और निसाई की और मुसनफ इब्ने अबी शैबा की आपको स्कैन दे रहा हूँ कि मुस्लिम शरीफ की वो तीन तलाक जो एक होती थी वो जिस बीवी से सोबत नहीं हुई उसके लिए है। मुस्लिम शरीफ की हदीस साफ वाज़े है, मुस्लिम शरीफ की। मैं आपको इंशाल्लाह है ना शरा मुस्लिम, वो आप लोगों की तफरीक है। दूसरी बात मौलाना, एक और एक मुस्लिम शरीफ की हदीस से मेरा एक और एक आपसे सवाल है, इजाज़त है करने की? नहीं मौलाना, मैं इस्लाह की नियत से कॉल किया था कि आप मुझे कुछ सही बात बताएंगे तो मैं मान लूंगा, आप वही बातें घुमा रहे हैं घसी पटी हुई। मानने वाले आप लोग नहीं है, आपने अबू दाऊद की हदीस